सांगमाने जितेबले झीटी को आसिक ता बॉयफ्रेंड टी हक कला से समय ता दीदी कहला कि टिके रही जाओ कि से झीटी आश्चर्य से कहला कि तो पाखे किए थिला परिका मत लगला कि से झीटी मिछ कहला ता दीदी को से कहला कि मो पाखे किए रही कि ता दीदी कहला कि ठीक अच्छे मुझे मार्केट को जाऊँ लेट है से कहला कि तू जा मुझे एका संभाली नेबी से समय से कहला कि चलो जा कि जीजू कहला तुम कहीं टे कथार एत व्यस्त करोच से समय से कहला कि चल आम जावाई लेट है से कहला कि ठीक अच्छे बड़ भौणी हिसाब से तो मुझे काम करी ना से दुजन चलीगला आगे कौन हम जगन्नाथंकर भक्त हेल्ले भिडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स में जय जगन्नाथ लिखिक निश्चय लिख सांग मैंने से दुजन भितर थे तो से जाऊ ता दीदी आ जीजू आसगला से आसिक कहले कि तू ताले एमती कम कर देखी से आश्चर्य से कहला तुम केमी आसल से कहले कि आम मोबाइल छाड़ी से आसिलु बोली तो आज धरी नेलु से झीटी को घर बाहर कला।